हम बनाने जा रहे हैं हरी प्याज, आलू और कीमा। यहाँ पर मैंने हरी प्याज ले ली है, उसी के साथ यहाँ पर मैंने ले लिया है कीमा और यहाँ पर आलू को हमने कट कर लिया है। बहुत फाइन पीसेस नहीं किए हमने, थोड़ा मोटा मोटा हमने इसे कट किया है। साथ ही हम इसमें ले ले रहे हैं अक्खे गरम मसाले, दालचीनी, ज़ीरा, तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्च। ये हमें कीमे को बघाड़ने के लिए काम में आएगा। इसी के साथ यहाँ पर मैं ले लेती हूँ प्याज, हरी मिर्चें और ग्रीन जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पर मैं एक बार वापस आपको सब्जियाँ दिखा देती हूँ। ठंडियों का टाइम है, हरी प्याज काफ़ी आ रही है, हेल्थ बेनिफिशियल भी है, तो मैं इसे ठंडियों में ज़्यादा बनाना प्रेफर करती हूँ। यहाँ पर मैंने ले लिया कुकर। अब इसमें डालेंगे एज़ पर रिक्वायरमेंट ऑयल। यहाँ पर मैंने तेल ले लिया है और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। यहाँ पर तेल जो है वो ऑलमोस्ट गर्म हो चुका है। इसमें हम डाल देते हैं हमारा जो गरम मसाला हमने लिया था साबुत, वो ये हमने डाल दिया और मसाला भी हो चुका है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे ऑनियन। प्याज को मैंने बहुत फाइन कट नहीं किया है, रफ़ी कट किया है। इसे हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, आपको ऐड करना है, और ग्रीन चिलीज़ जो हमने ली थी उसे हम चॉप कर लेंगे, मिक्सर में ग्राइंड नहीं करेंगे। बहुत सिंपल तरीके से रेसिपी रेडी हो जाती है, ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत भी नहीं है। घर में मौजूद हम सारी चीज़ों से, मेरी यूजुअली रेसिपीज़ ऐसी होती है कि आप घर में मौजूद चीज़ों से बना लें, बाहर का कुछ एक्स्ट्रा उसमें नहीं लगता। ये देखिए यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है वो भी मसाले के साथ हो चुका है, प्याज के साथ। अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं कीमा। कीमा ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर ले रही हूँ एज़ पर रिक्वायरमेंट नमक, हरी मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट, ऑनियन और रखे सारे गरम मसाले। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी पिसा हुआ घर का हमारा गरम मसाला। हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें प्रॉपर मिक्स हो जाए, और हम इसे कुकर में सीटी लगा कर रख देंगे। 2 सीटी मैं हाई फ्लेम पर रखूँगी, उसके बाद मैं इसे स्लो फ्लेम पर कर दूँगी और 10 से 15 मिनट हम इसे होने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट में ये अधकच्चा लाल हो जाएगा, अधकच्चा बन जाएगा। यहाँ पर मैंने एक पॉट ले लिया, इसमें मैंने डाल लिया एज़ पर रिक्वायरमेंट ऑयल। यहाँ पर जो हमने हरी प्याज कट करी हुई थी वो हम इसमें हरी प्याज डाल देंगे। ये थोड़ी अलग तरीके से बनती है और इसका टेस्ट वाकई बहुत अच्छा आता है। ये हरी प्याज हमने ले लिया। हमें हरी प्याज का जो अक्खा सारा पानी है उसे सुखाना है। यहाँ पर हम इसे ओपन पॉट में ही पकाएंगे, आप इसे ढकोगे नहीं वरना ये पानी सूखेगा नहीं, बल्कि प्याज जो है वो पानी काफ़ी छोड़ती है तो फ्लोट होने लगेगी। तो हम इसे खुले पैन में बनाएंगे। ये आप देख सकते हो कि ये पकना स्टार्ट हो गई है और जो पानी है वो वेपर के फॉर्म में ऊपर उड़ रहा है, तो हम इसे पकने देंगे अभी और बीच बीच में आपको इसे चलाते रहना है। यहाँ पर आप देखिए कीमा जो है हमारा वो हो चुका है। अब इसमें ऐड कर लेते हैं आलू। ये 50% से ज़्यादा हमारा कीमा जो है वो कुक हो चुका है। हम इसे आलू के साथ पका लेंगे, 2-3 विसल हम लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। ये आलू मैंने मिक्स कर लिया, अब हम इसे चढ़ा देते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये भी हो चुकी है भाजी जो है हमारी। अब इसी में ही हम अपनी आलू और कीमा को मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारी आलू, प्याज और कीमे की सब्ज़ी रेडी है।